यदि आपके घर में कोई भी सोते समय बहुत ज्यादा खर्राटा मारता है तो जिसके कारण आपकी और आपके परिवार की नींद खराब होती है, तो ये सोने से पहले मैजिकल ड्रिंक पी लीजिए और जीवन भर आराम से सोइए। खर्राटे फिर कभी नहीं आएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। बस 1 गिलास पानी में 5 इलायची डालें, 1 चुटकी जीरा और 1 चुटकी हल्दी मिलाकर इसे अच्छे से उबाल ले। इस गुनगुने पानी को सोने से पहले पी ले। ये मैजिकल ड्रिंक आपके गले को साफ करेगी, जिससे लंग्स तक ऑक्सीजन का रास्ता खुलेगा और वाइब्रेशन बंद हो जाएगी। इस वैज्ञानिक तरीके को उन लोगों से शेयर करें जो खर्राटे लेते हैं। यदि आपके घर में कोई भी सोते समय बहुत ज्यादा खर्राटा मारता है तो जिसके कारण आपकी और आपके परिवार की नींद खराब होती है, तो ये सोने से पहले मैजिकल ड्रिंक पी लीजिए और जीवन भर आराम से सोइए। खर्राटे फिर कभी नहीं आएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। बस 1 गिलास पानी में 5 इलायची डालें, 1 चुटकी जीरा और 1 चुटकी हल्दी मिलाकर इसे अच्छे से उबाल ले। इस गुनगुने पानी को सोने से पहले पी ले। ये मैजिकल ड्रिंक आपके गले को साफ करेगी, जिससे लंग्स तक ऑक्सीजन का रास्ता खुलेगा और वाइब्रेशन बंद हो जाएगी। इस वैज्ञानिक तरीके को उन लोगों से शेयर करें जो खर्राटे लेते हैं।